بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. صدق الله مولانا العظيم. 15 جمادی الثانی 1442 ہجری بمطابق 29 جنوری سن 2021 عیسوی تفسیر سورہ یوسف دے عنوان ذی شان نال اج دا اے تیسرا خطبہ جمعہ ہے. برادران یوسف جو تعداد وچ 10 نے اپنے پیغمبر اور عالی شان نبی دی خدمت وچ حاضر ہو کے یقین دہانی کروا رہے نے کہ بابا جان انہاں نوں ساڈے نال بھیج دیو، اسی تہانوں اعتماد دلانے ہاں کہ انا لہو لحافظون، اسی ایہدے باڈی گارڈ اور محافظ بن کے رہاں گے اور ہر طریقے نال یوسف دی حفاظت کراں گے. انہاں دا جو پلان ہے، جو منصوبہ ہے، وہ ساری دی ساری حسد دی کاروائی ہے، اور اللہ دے نبی اس پروگرام تو بالکل نابل ناواقف نے، انہاں دے علم وچ نہیں. اور میں جتنے بھی صاحبان بصیرت نے، ارباب عقل و دانش نے، انہاں کو یہ سوال کراں گا کہ کیا کوئی بندہ جس نو اپنا بیٹا اتنا عزیز ہوئے وہ دشمنا اور قاتلان دے حوالے کرے گا اگر اس نو علم ہوئے کہ انہ دا پلان بہت خطرناک ہے؟ تو کہہ دے نا جی، غیب جان دے نے. اللہ تعالیٰ سورہ نمل دے اندر 20 پارا ارشاد فرما رہے نے، قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهُ. اے
اے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیو کہلام والا عرش والا ہے اور جنوں کیا جا رہا ہے او سارے عرشیاں تے فرشیاں دا سردار ہے او اللہ دا دلدار ہے او کملی والی سرکار ہے صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی کہلا رہے کل اے میرے محبوب کہہ دیو اس کل دمانا آڈرے کہہ دیو آخ دیو سڑا دیو اے کل پلیٹا ہوتے پڑھن والا نہیں اے دا مانا ہے اے میرے نبی کہہ دیو اللہ اکبر کی کہہ دیو لا یعلم کوئی نہیں جے جاندا کسی شہر نوں پاوے کوئی آسمان دا رہن والا ہے پاوے کوئی زمین تے رہن والا ہے کل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ اللہ تو سوا کوئی بھی زمین دے اندر آسمان دے اندر غیب نوں نہیں جاندا آتن میں گیلانی پیر سونے دا فرمان پیش کرنا چاہنا اے بغدادی پیر عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب فتوح الغیب دے اندر جو مڈورا دی چھپی ہوئی ہے مصر تو تباہ ہوئی ہے او دے اندر فرما دے نے میاں تاقیدو ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر اے میرے لفظ نہیں اے یارمی والے پیر دے لفظ نے اللہ اکبر کہو رحمت اللہ ہے فرماندے نے میں یادا کہہ دو جڑا اے عقیدہ رکھدا ہے جدا اے مسلک ہے جدا اے نظریہ ہے ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعلم الغیب کہ اللہ دے نبی سونے غیب جاندے نے فہو و کافرون و کافر اے میرا فتویٰ نہیں اے بغداد والے پیر دا فتویٰ ہے اگے وضاحت فرما دے نے لأن الغیب صفۃ من صفات اللہ اس واسطے کہ ہر چھپی کھلی چیز نو جاننا غیب دا علم رکھنا اے اللہ دیاں صفتاں وچوں ایک صفت ہے اور کوئی غیب نہیں جاندا اللہ اکبر کبیرہ تو دیکھو سید الاولیاء جناب پیر عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ دا کتنا پیارا عقیدہ ہے جے یعقوب علیہ السلام جاندے ہوندے تے جس طرح بیٹے پلان بڑھا کے دھوکھا دے کے چلے گئے نے دھوکھا غیب دان نہیں کھاندا اج تک کوئی ثابت کرے اللہ نے کوئی دھوکھا دے سکے کسے نے آج تک دھوکھا دیتا ہوئے کیونکہ اللہ غیب دان ہے اس واسطے اللہ دے علم دے اندر ہے جو کچھ ہو رہا ہے جو ہو چکا ہے جو ہونے والا ہے ما کانا وما یکون کا علم صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک کے پاس ہے اور کوئی جانتا اور اگر کوئی دعویٰ کرے گا تو جھوٹا ہے اس لیے کہ میں قرآن کو مانوں تیری مانوں اللہ کا قرآن اللہ کا کلام ہے کلام الہی ہے اللہ کا فرمان ہے ساری دنیا غلط ہو سکتی ہے لیکن اللہ دے کلام دا ایک حرف بھی نہیں چٹھلایا جا سکتا تو لے جان والے لے گئے یعقوب علیہ السلام نے خدشات دا اظہار کیتا انی اخاف ان یاکلہ الذئب وانتم من ہو غافلون بیٹو میں اعتراض تے کوئی نہیں پر ایک خدشہ ایک تڑکو ایک ڈر لگا ہویا ہے تسی جا کے جنگل دے اندر کھیل دے اندر مشغول ہو جاندے ہو
और मेरे यूसुफ ते कोई दरिंदा हमला कर देंदा है, वो इसका खून कर जांदा है, ते जवाब दो की करोगे? वो कहंदे ने अब्बा जी असी देख लो तुहाडे किन्ने जवान ते बहादुर बेटे आं। कहंदे ने इन्ने बहादुर सन शमून यहूदा रूबीर कि अगर शेर नू दम तो पकड़ लैन और पुआटली दे के मार सकते ने, इतने बहादुर ने, और आखिर पैगंबर दे साहिबजादे ने ना। लेकिन अल्लाह दे नबी इन्हां को यकीन दहानी करवाई और नाल नाल कह रहे ने पुत्रो एदियां हिफाजतां करिया जे। अल्लाह ने फरमाया ए मेरे नबी याकूब मैनू याद कीता ही नहीं। इन्हां दे हवाले करन तो पहले एक बारी कह दे दियो फी अमान अल्लाह, अल्लाह अकबर। अल्लाह नू हर हाल च याद रखना चाहिए। गल गल इंशाल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा, भाई हमारी कोई चाहत नहीं, चाहते हो दी है। अगर अल्लाह ने चाहा, ये कहता जी लो इतने चाहत की आ गई गड्डी मेरे को, पेट्रोल ने टेंकी फुल करवाई है, जे पैसा नाल भरी हुई है, ते इतने की जरूरत है जी? अगर अल्लाह ने चाहा, भाई अगर अल्लाह नहीं चाहेगा रास्ते में एक्सीडेंट हो जाएगा, अल्लाह नहीं चाहेगा तू जिंदा वापस नहीं आ सकता। जब तक अल्लाह की तौफीक और उसका फजलो करम तेरे शामले हाल रहेगा तो फिर तेरे सारे काम कामयाबी से हम किनार होंगे। और अगर तू सिर्फ अपनी मर्जी लेकर चलेगा, अपने मालिक को याद नहीं करेगा, फिर याद रखना खतरात और खदशात तेरा सफर है। अल्लाह चाहेगा तो तुझे मंजिल मिलेगी वरना नहीं मिल सकती। अल्लाह अकबर। सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम अल्लाह ने नबी हैं के नहीं बोलो, जे वलिया नु गैब है तो नबी नु नहीं हो सकता, हो सकता है ना फिर? ते जे नबी नु गैब है तो फिर भेजा क्यों है, क्यों नहीं जाणिया? भाई धोखा देने वाले ने इमाम उल अंबिया हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने भी धोखा दिता। आमर इब्ने तुफैल आया और कहने लगा जनाब अगर तुसी अपने कुछ मुबल्लिगीन, कुछ दावत देने वाले हुफाज कारी आलिम मेरे नाल भेज दियो, मैनू उम्मीद है कि साढ़े इलाके के लोग दीन कबूल कर लेंगे और दायरा इस्लाम में आ जाएंगे। आप चूंकि हरीस ने कि लोग ज्यादा तो ज्यादा हिदायत नु कबूल करन, किन्ने बंदे भेजे? 70 मुअल्लिमीन इस्लाम। ये ऐसे लोग ने कि मुफस्सरी ने कुरान ने लिखा यह ततबूना बिन नहार व युसल्लूना बिल लैल, रातों को मुसल्ले पर खड़े होकर इबादत करने वाले और दिन नु रोजा रखन वाले जंगल चो लकड़ियां चुक के बाजार च बेच के असाबे सुफा वास्ते खाने का एहतमाम करने वाले। अल्लाह अकबर। इतने ने लोग, नेक लोग, साले लोग और मेरे नबी दे सहाबी लोग आज भी मस्जिद नबी दे अंदर जिस जगह ते वो बैठ के अल्लाह का कुरान पढ़ते और सुनते सन, उस मकाम नु सुफा किया जाता है और उदी निस्बत नाल इन्हां नु असाबे सुफा किया गया है। ये 70 मुअल्लिमीने इस्लाम, कुर्राए कुरान, हुफाजे कुरान अल्लाह दे रसूल ने भेजे ने, पता ना लगा कि मनसूबा की है? पुर खतर प्रोग्राम है। मेरे इन्हां कारियां नु, कुरान दे हाफजा नु, दीन दे तालिब इलमां नु, मेरे इन्हां 70 सहाबा नु, अल्लाह दे सच्चे वलिया नु ए तह तेब कीता जाएगा। तोर दिता है ना, बोलो ना। अल्लाह अकबर। मालूम होया गैब नहीं, जितना को अल्लाह ने दसिया है उन्ना को इल्म च आ गया है, जो नहीं दसिया वो नहीं आया। और क्यों अल्लाह कह रहा है वमा तदरी नफ्सुम माजा तकसिबु गदा वमा तदरी नफ्सुम बेअय्यर्ज़िन तमूत
कोई जान नहीं जानती कल क्या होने वाला है, और किसे नु पता नहीं किस जमीन च मेरी मौत किस सबब नाल आएगी और कदों आएगी। सब गैब मेरे रब दे कोल ने तोर दिता, बेटियां नु रुखसत कर दिता है। यूसुफ भी चले गए जो बड़े दिल दे जानी ने, जिदे नाल बड़ी मुहब्बत है, लेकिन जंगल दे अंदर उन्हें जो सलूक किया यूसुफ अलैहि सलाम नाल, अल्लाह दा कुरान बयान कर रहा है, जालमाना सलूक किया और जमा हो गए कतल करन दे प्रोग्राम ते, मगर रुबील हायल होया। एक रिवायत है कि यहूदा हायल होया, नहीं ऐसा काम मैं नहीं करन दियांगा, ये कबीरा गुनाह है। कहने लगे बाद में माफी मांग लांगे, ऐसा जुर्म ऐसा कबीरा गुनाह कि इस इरादे नाल कीता जाए कि मैं तौबा कर लांगा, तौबा दी तौफीक भी नहीं मिलती, और नहीं मिली, 40 साल तक नहीं मिली। दो पैगंबर रोंदे रहे ने, बेटा भी पैगंबर और बाप भी पैगंबर, अल्लाह दे नबी रोज रो रो के कह रहे ने मैनू दसो मेरे यूसुफ नाल की कीता है, ओए की बनाया जे यूसुफ दा। लेकिन इन्हें अपना बयान नहीं बदलिया, जिस तरह के मैं गुज़श्ता जुमे अर्ज की सी, अलकूह फी गयाबतिल जुब, यानी इसको गहरे कुएं में डाल दो। जुब ऐसे खून कहते ने जिड़ा उत्तों तंग होवे, थल्यों खुला होवे और गहरा होवे, सतह ते कोई चीज पई अंधेरे की वजह तो नजर ना आए। ऐसा एक कुआं सी और इसका पानी भी खारा। अल्लाह अकबर, मकसद क्या है? कुएं में सुट देने आपे खारा पानी पिएगा तो मर जाएगा, मगर बचान वाला बड़ी ताकत वाला है। इन्होंने कुएं गिराया है, अल्लाह ने फरमाया जिब्रील इतनी जल्दी जाओ सतवें आसमान तो के पत्थर दी पड़ी रख दो, मेरे यूसुफ नु गजंद ना पहुंचे, चोट ना आए। पहुंच गए तय विच, उन्हें समझिया मर जाएगा, अल्लाह ने बचा लिया। ये पहली बई आ रही खूह दे विच, और जिथे अल्लाह दे नबी होवे उत्थे रहमतां हुंदियां ने, उत्थे बरकतां हुंदियां ने। ये खूह भी मर जाए खलाइक बन गया। मेरे आका जिस गार दे अंदर 3 रातां गुजारियां ने, वो गार भी ज़ियारतगाह खलाइक बन गई। जानते ने हाजी गारे हिरा, सुभान अल्लाह, रहमत दी बदली कितों चढ़ी गारे हिरा तो। ये सौर नु क्यों वेखण जाते ने? दुनिया के अंदर खूहां भी बड़िया ने, गारां भी बड़िया ने, मगर गारे सौर का अपना दर्जा है, जिसके अंदर रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मां सिद्दीक अकबर 3 रातां गुजारियां ने। एवें नहीं हज़रत उमर फारूक कह रहे अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु, अबू बकर एक सौदा ही कर लै, उमर की सारी उम्र की कमाई लै लै, गार दियां 3 रातां दे दे। अल्लाहु अकबर। मगर जनाबे सैयदना अबू बकर सिद्दीक की कह रहे ने उमर वारे च नहीं, इनिया कीमती रातां ने। अल्लाह अकबर। और को कहने वाला बड़ी प्यारे अंदाज कह रहे हैं, सुबहान अल्लाह, वाह सिद्दीक तेरी किन्नी शान है कि तेरी गोद विच कायनात दा सरदार आराम फरमाए। मैनू ते गार दे अंदर नक्शा वेख के इंज लगता है जिवें रेल दे उत्ते कुरान पिया होवे। अल्लाह अकबर। सिद्दीक तेरी अजमत तो कुर्बान जा, तेनू फिक्र पैदा होया या रसूल्ला दरवाजे अगे आ गए जे खोरा कढ़ दे, बातां सुन रहे ने, उन्हें दे कदम देख रहे ने, गुफ्तगू सुनी जा रही है, तो फरमाने या रसूल्ला ते पकड़े ना जाइए। फरमाया सिद्दीक फिक्र ना करो, ला तहजन इन्नल्लाहा माना, अल्लाह साढ़े जिदे नाल अल्लाह होवे उन्हों के ना डारे। फरमांदे ने तेरी गोद विच सुता शाहे दो जहान दा,
तेरी गोद विच सुता शाहिद ओ जहान दा, जिवें रेले उत्ते होवे नुस्खा कुरान दा। तेरी गोद विच सुता शाहिद ओ जहान दा, ओ जिवें रेले उत्ते होवे नुस्खा कुरान दा। सप वल वल डंगरे मारदा, तेरा तीन रातां पैरां है सिगार दा। अबू बकर सोनिया, तेरा तीन रातां पैरां है सिगार दा। हुण रोजे विच पैरा सरकार दा, ते संग रल जान वाले आ। ओ शान वध गए नी मोढ़ियां ते चाण वाले आ। अल्लाह अकबर। अज भी ओ गार ज़ियारत गाहे खलाए बड़ीए, जिथे मेरे नबी सोने ने तीन रातां गुजारियां ने। कितना उच्चा पहाड़ है, सुभान अल्लाह। और नबी जिथे जाए उथे रहमतां बरसदियां ने, वो जगह भी बरकत वाली बन जाती है। अल्लाह ने वही की, वौहैना इलैहि लतुनब्बियन्नहुम बिअम्रिहिम हाज़ा वहुम ला यशुरून। ऐ यूसुफ गम ना करी, ये जड़े तेनु मिटाना चाहते ने, एक वक्त आएगा ऐ मेरे यूसुफ, तू इन्हां नूं इन्हां दीआं ज़ियातियां गिण गिण के दस रहा होवेगा, और इन्हां नूं ये पता नहीं होवेगा कि जिहदे सामने असीं खड़े हाँ ये साडा भाई। अल्लाह अकबर। खैर ये सुट के चले गए। एक बंदा जिन्नू बड़ी परेशानी लगी हुई है, जेड़ा कतल दे प्रोग्राम दे अगे मजामत कर रहा है, वो यहूदा है। ए आया है, इन्हें आवाजा दितियां, अगों आवाज दा जवाब कोई नहीं आया। इन्हें समझिया यूसुफ जामे अजल नोश कर चुकिया है, यूसुफ फौत हो गया है। इन्हें चीखिया, हाफिज इब्ने कसीर रहमतुल्ला लिखते ने, कपड़े फाड़ ले अपने और चिल्लाण लग पिया, और चोरी चोरी भाइयों को कहिंदा है, ओए मैं गया सा तुहाडे तो छुप के, बड़िया आवाजा दित्तियां ने, मैंने यूसुफ नजर नहीं आया। बिलाखर सारे भाई दौड़ के आए ने, एक करीब काफिला बैठा होया है। एक काफिला तिजारती काफिला है, इस काफले ने मिस्र जाना है। इन्हें जदों पानी निकालिया तो एक खूबसूरत बेटा, इन्हों की पता है ये बच्चा नबी इब्ने नबी है, ये करीम इब्ने करीम है, ये पूरी दुनिया तो वध के हसीन है। अल्लाह अकबर। मगर उन्होंने असर रूह हो उसको छुपा लिया, अपने समान छुपा लिया, और इन्होंने काफले वाले ने पूछा, वो इनकार कर गए। आखिर इन्हें तलवारा निकाल लिया कि इत जंग होगी, कुछ तो खून होगा, साडा गुलाम तुसा निकालिया है। बिलाखर वो तस्लीम कर गए। फिर कहन लगे, हाँ तुसी अगर खरीदना चाहो असी इन फरोख्त कर देंगे। और कुरान कह रहा है, कालू फीह मिन ज़ाहिदीन, वो उससे बेरगबत थे, उनकी निगाह में यूसुफ की कोई कदर कीमत ना थी। कह देना कदरे जर जर गर बेदानत, कदरे जौहर जौहरी, और कदरे गुल बुल बुल बदानित। अल्लाह अकबर। सोने की पहचान और कदरो कीमत कौन जानता है? सुनार जानता है, जरगर जानता है, और हीरे और मोती की पहचान जौहरी रखता है। इस वास्ते कहते हैं कि अच्छी बात कीमती बात किसी जाहिल के सामने बयान ना करो कि वह नाकदरी करेगा। अल्लाह अकबर। क्योंकि उसनु कदर नहीं, उसकी पहचान नहीं। कदर पानी दा मछली जाने, कदर पानी दा ओए मछली जाने, या जाने मुर्गा भी। ओए कदर नबी दा अल्लाह ही जाने,
ते या जानन असहाबी कदर फुलां दा बुलबुल जाने ते साब दिमागा वाली कदर फुलां दा गिरज की जाने। अल्लाह अकबर। ए मुर्दे खावण वाली अल्लाह ताला सानू कदर करन दी तौफीक दे कुरान दी हदीस दी इस्लाम दी कि अल्लाह ने सानू मुसलमान घराने दे अंदर पैदा फरमाया है। और अगे कहने वाला की कहिंदा है कि कदर नबी दा एक ही जानन ते जाहिल लोग कमीने कदर नबी दा जानन वाले ते सौंगन विच मदीने। और कदर नबी दा एक ही जानन ते बिदती लोग कमीने और कदर नबी दा जानन वाले सौंगन विच मदीने। कदर कटावन ना शर्मावन ते शर्मा दूर किन्ना कटाया जिन्ना मेरे नबी नू पिछे सुटिया होरां नू अगे आमियत दित्ती। कदर कटावन ना शर्मावन ते शर्मा दूर हटाइयां रोज हशर दे बेकदरां नू ओए भुल जा सण वडियाईयां। अल्लाहु अकबर। बिलाखर सौदा तय हो गया। अज किन्नी कीमत उन्होंने साढ़े को दे इन्ने को पैसे ने सिर्फ 18 दिरहम। बाद ने मुजाहिद ने क्या इशरून दिरहमन यानी 20 दिरहम। किसी ने क्या 40 दिरहमन 40 दिरहम कीमत पई। ये भी रवायत है कि 18 दिरहम कीमत पई ओदी सारी मालियत 4.5 रुपए। अल्लाहु अकबर। अल्लाह दी बेनियाजी है ना। ये नबी विकंड है एडे शान वाले पैगंबर। अल्लाहु अकबर कबीरा। अल्लाह तेरिया बेनियाजियां ने बिलाखर ये आमादा हो गए। लियाओ जी दिरम गिन के दे दिते गए। वशरो हो बक्सिन दराहिम मादूदा चंद नकम्मे खोटे सिक्के लेके खरा सौदा देन डैन। और काफले वाले टुरन लगे। इन्होंने क्या ए बर्दा ए गुलाम बड़ा खतरनाक है। ये झूठ भी बोलता है। इन्हू नस जान की भी आदत है। जरा यदा ख्याल रखना। बेतबार बना दिता गया। इन्होंने 18 दिरहम वसूल कर ल हूँ आपस वंडी पैन लगी। दो दिरमां वंड भरावां हथाई उपर तरियां कै यहूदा मैं नहीं लेंदा रोकर हंजू परियां। तारीर लिखो जी। काफले वाले कह लगे कल नू साडे ते दावा ना करो। तारीर लिखनी चाहिए है। उन्होंने अपने कोलों को चमड़े का टुकड़ा निकालिया तारीर लिखी गई। और की लिखे मन के फलाना मन के फलाना वल्दी यकूब नबी दा। अल्लाहु अकबर। साडे कोलों ए मालिक शख्स ने ए बर्दा ए आप खरीदा सन फलाना वक्त फलाना इतनी कीमत पाई
हुण कुछ साडा इस बरदे पर दावा जोर नकाई। अगर याकूब अलैहिस्सलाम को खरीदार बन के आउंदे काफले वाले सारे जहान की दौलत इकट्ठी करके दे दे, क्या याकूब अलैहिस्सलाम इन्हां दे हवाले कर दे? ए चंद मील का फासला है, आ किनान है, आ कुआं है, चंद मील ते सौदा हो रहा है। बाप दा इंतहाई चहेता लाडला शान वाला बेटा जिसकी कीमत लग रही है और नबी नू पता नहीं। अजे भी अकीदा सही नहीं? रब दा कुरान पढ़िया करो, इंशाल्लाह अकीदा सही हो जाएगा। अल्लाह ताला दा कुरान ये सारिया जहालतां दे हनेरे और जुल्मतां दूर कर देंदा है और अकीदे दी शाराह नजर आ जाती। तो जिस वक्त सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम दियां मुश्कां कस लियां, पैरां विच बेड़ियां डाल दित्तियां गईयां और लैके चल पै, उस वक्त यूसुफ अलैहिस्सलाम ने वेख्या, कह लगे या अल्लाह मैं ते बड़ा फख्र करदा सां, मैनू किसे दी केड़ी परवाह है, शेरां वर्गे भाई मेरे पिछे ने, अज ये सारे भाई बेगाने बन गए बल्कि दुश्मन हो गए ने और मेरी किसे नू परवाह नहीं। जांदियां भाइयां नू पिया वेखे, जांदियां भाइयां नू पिया वेखे ते दर्दों अंजू आईयां, जिस दम कंड वखाली पाईयां और लगियां ने होण जुदाईयां। अल्लाहु अकबर कबीरा। और की फरमाते ने, सिर चुमे दस तारा चुमे, अल्लाहु अकबर, सिर चुमे दस तारा चुमे, बार बार पता नहीं जिंदगी बेच इन्हां भरावां दी मुलाकात होनी है कि नहीं। अल्लाहु अकबर कबीरा। उस वक्त सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम दे जज्बात कैसे होंगे कि जो दस पाई कंड बखा के चल पै और आप दुआवां दे रहे ने कि या अल्लाह याकूब अलैहिस्सलाम दा ए बाग ए चमन सलामत रहे, इनू कदे खिलान देखे भी ना, सुभान अल्लाह। लेकिन ये मनना पेगा मुसीबतां पैगंबरां ते भी आईयां ने, नबियां ते भी आईयां ने, अल्लाह दे प्यारियां ते भी आईयां ने। वलकद फतन्नल्लज़ीना मिन कबलहिम फलयालमन्नल्लाहुल्लज़ीना सदकू वलयालमन्नल्काज़िबीन। फरमांदे ने अल्लाहु अकबर कबीरा, ए मेरे बाप दे लखते जिगर फरजंदो, मेरे वीरो, ए तुहाडा मेरे नाल ए सलूक है पर मैं तुहाडे अग बद्दुआ करनी नहीं। ए चले गए, काफला नजरा तो उजल हो गया। ते हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम कहिंदे ने, तुसां घरां विच खुशियां होसन, असा नसीब जुदाइयां, रल के बैण नसीबां वाले नाल प्यारियां भाइयां। ये सारे हुण मिल के कह लगे, अजे तो सूरज काफी उच्चा है, हनेरा पै लैण दिओ फिर जावांगे घर। चोर ते यार रोशनी नू पसंद, वो आफताब निकला देखेंगे आंखों वाले, चमगादड़ों की किस्मत महरूमी है नजारा। चमगादड़ तुसा देखिया नहीं? वेख्या ते कचहरी लगे जाओ, सेशन कोर्ट, बड़े दरख्त ने इंज उल्टे लटके। अल्लाहु अकबर। इन्हां नू रोशनी नहीं पांदी, चमगादड़ां नू रोशनी अच्छी नहीं लगती, ये रात उड़ीकते ने उदो बड़े हुशियार होए होंदे ने। इस तरह चोरां यारां नू चानण चंगा, होर कोई नहीं आखांगे ऐ गली च बल्ब लगा है ना, ये नहीं चंगा। अल्लाह, इहनू तोड़ो
ताकि हनेरा होवे। अल्लाह प्यार दा है, मैं अपने बंदियां दा वलियां दोस्तां मैं उन्होंने अंदर दे हनेरे मुकाना। अल्लाह वलीयुल्लज़ीना आमनू युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर। मैं अपने बंदियां नू हनेरियां विचों कढ के कुफर दे हनेरे, शिरक दे हनेरे, रस्मो रिवाज दे हनेरे, अबाई तकलीद दे हनेरे, ए जिन्ने भी हनेरे ने अल्लाह कहिंदा है मैं अपने बंदियां नू हनेरे विच रहण देंदा ही नहीं, मैं हक दी रोशनी अता करना। और मेरे नबी सोने दी एक दुआ भी है, आप दुआ कर दे, अल्लाह मुअल्लिफ बैना कुलूबिना वासले जाता बैनना देना इला सुबुल सलाम व नजना मिन जुलमात इलन्नूर। अल्लाह सानू जिहड़ियां सिद्धियां रावां ने इस्लाम दियां वह विखा दे, और जितने भी हनेरे वाले रस्ते ने अल्लाह उन्हां कोलों बचा ले। हर नमाज दी हर रकत दे अंदर असी दुआ करने हैं, ये अल्लाह दे रसूल ने इहतमाम नाल कहा कि इहदे तो बगैर नमाज नहीं हुंदी सूरत फातिहा दे बगैर। इस दी एक आयत करीमा है जो दुआइया अंदाज है, अल्लाह ने आप अपने नमाजी बंदे नूं सिखाया है कि मेरे को माल ना मंगी, मेरे को दौलत ना तलब करी, मेरे को जाहो जलाल ना मंगी, मेरे को मंगना ते हदायत दी दौलत का सवाल करी, इहदे नस्सिरात अल मुस्तकीम के मैनू सीधा राह विखा दे। ए हर नमाज दी हर रकत दे अंदर मोमिन दुआ करदा। तो ये सारे भाई इकट्ठे हो गए, हुण उड़ीकां लाण डए ने कि रात पै जाए। जिस वेले अंधेरा छा गया, कहण लगे यार हनेरा ते हो गया, उजर की पेश करोगे? अगे असी कहांगे इहनू भेड़िया खा गया है। भेड़िए नूं ज़ेबुन कहिंदे ने, एक दरिंदा है, ये उस जंग शाम दे जंगलों के अंदर आम पाया जाता सी, और चरवाहे पिछा भी करते मगर फिर वो बकरी उठा के ले जाता। शाम का इलाका ज़्यादातर दुनिया के अंदर जानवरों की यानी परवरिश और उन्होंने चरवाण चराना जंगलों के अंदर ए उन्हां दा पेशा है गल्लाबानी। तो उन्होंने भी ये सोचा भी इस तरह से उजर नहीं पेश कोई करांगे, दे अल्लाह दे नबी तस्लीम नहीं करनगे। इंज करो किसी जानवर का खून लो, कुर्ता पहले ही ला लिया सी यूसुफ अलैहिस्सलाम का, और एक दरिंदे का खून लगा लिया। हाँ भाई साले रोना शुरू करना, पहला रिहर्सल हो रही जंगल के अंदर जी, रूट उन्हें पहला मंजूर कर लिया, रोने वाले ने रूट पहले मंजूर शुदा ने। अगर यह भी कोई मजहब है जेड़ा पहला रूट मंजूर कराना पैंदा, वो तेनू अल्लाह का रूट पसंद ना आया, तेनू मेरे नबी सोने का रूट पसंद ना आया, आप इनू रूट मंजूर करवाना पैंदा डीसी साहब को। साडा रूट तो मदीने मंजूर हो गया है ना, क्यों भाई? अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अलहम्दुलिल्लाह। कयामत तक यह रूट है, साडा जादा हक है, यह मनहज है, यह शाराह मुस्तफा है कि कुरान और हदीस, खुदा और मुस्तफा, ये दो हस्तियां साडियां मुता ने, और असी दोवां की इताद करनी है। इस दे अंदर ही दुनिया और आखरत की कामयाबी है। तो कहन लगे ऐस रस्ते जाना है, और कुर्ते नू खून आलूद कर लिया, ये है आर्टिफिशियल ब्लड जी, यानी मसनूई खून। उस दौरे ते लिबार्टियां को नहीं सन कि इंसानी और जानवर दे खून का इम्तियाज किया जा सके। बहरहाल इन्हें क्या हुण साडा मनसूबा कामयाब रहेगा। लो जी हुण बस्ती करीब आ गई है, किनान नेड़े आ गया है, और चौक आ गया, और शुरू भी करो इवें ही ना, चौक आ गया,
ਉਹ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਪਠਾਨ ਸੀ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਕਿਰਾਏ 'ਤੇ ਵੀ ਬੰਦੇ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਨਾ ਕਿ ਲੈ ਵੀ 10 ਦਿਨ ਤੁਸਾਂ ਨੇ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਸੀ ਨਾ ਕੋ ਵੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਤਨੀ ਦਿਹਾੜੀ ਦਿਆਂ ਆਮ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਨਾਲ ਦੂਣੀ ਤ੍ਰੀਣੀ ਦਿਹਾੜੀ ਲੱਭਦੀ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਨੂੰ ਕਈ ਬੰਦੇ ਫਿਰ ਵਿਚਾਰੇ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਚਲੋ ਦਿਹਾੜੀ ਸਹੀ ਜ਼ਰਾ ਇੰਝ ਹੀ ਕਰਦਿਆਂ ਰਹਿਣਾ ਨਾ ਤੋ ਜਿਸ ਵਕਤ ਉਹ ਇੱਕ ਪਠਾਨ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰ ਸੀ ਵਿਚਾਰਾ ਉਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਆਖਾਂਗਾ ਹਾਂ ਬਈ ਕਿਤਨੇ ਪੈਸੇ ਦੇਗਾ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਜਨਾਬ ਇੱਕ ਦਿਹਾੜੀ ਕਾ ਇਤਨਾ ਦੇਗਾ ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਛਾ ਕਿੱਧਰ ਸੇ ਕਿੱਧਰ ਤੱਕ ਜਾਣਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਫਲਾਣੇ ਚੌਕ ਤੋਂ ਫਲਾਣੇ ਚੌਕ ਤੱਕ ਪਿੱਟਣਾ ਉਹਦਾ ਚਲੋ ਯਾਰ ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹ 10 ਦਿਨ ਤੇ ਲੱਗੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਜਦੋਂ ਉਸ ਚੌਕ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇਲਮ ਕਿ ਇਸ ਚੌਕ ਤੱਕ ਹੀ ਮੇਰੀ ਡਿਊਟੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਉੱਥੇ ਅੱਧਾ ਪੌਣਾ ਘੰਟਾ ਉਹਨਾਂ ਠਹਿਰਨਾ ਸੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਬਾਈ ਤੁਹਾਡਾ ਚੌਕ ਆ ਗਿਆ ਮਾਰਾ ਦਿਹਾੜੀ ਦਿਓ ਉਹ ਕਹਿ ਲੱਗਾ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਸਬਰ ਕਰੋ ਅੱਧਾ ਪੌਣਾ ਘੰਟਾ ਅਜੇ ਅਸਾਂ ਪਟੌਕਾ ਕਰਨਾ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਤੋ ਕਹਿੰਦੇ 10 ਦਿਨ ਤੇ ਉਹ ਪਿੱਟਿਆ ਦਿਹਾੜੀ ਠੀਕ ਠਾਕ ਬਣੀ 11ਵੇਂ ਦਿਨ ਫਿਰ ਉਹ ਆਪਣੀ ਆਦਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਆਇਆ ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਉੱਥੇ ਸ਼ਾਇ ਕੋਈ ਨਾ ਜਿੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਜਲੂਸ ਉਹ ਆਂਦਾ ਬਾਈ ਉਹ ਕਿੱਧਰ ਗਿਆ ਉਹ ਕਿੱਧਰ ਗਿਆ ਮਾਤਮ ਵਾਲਾ ਉਹ ਆਖਣ ਲੱਗੇ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕੌਣ ਉਹ ਬਾਈ ਜੋ ਪੀਟਤਾ ਥਾ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਜਨਾਬ ਉਹ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਆਂਦਾ ਅੱਛਾ ਇਹ 10 ਦਿਨ ਕੇ ਮਜ਼ਹਬ ਥਾ ਹਾਂਜੀ ਤੋ ਦੇਖੋ ਕਿ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਮਨਸੂਬਾ ਬਣਾ ਕੇ ਆਏ ਔਰ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ ਵਜਾਉ ਅਬਾਹੁਮ ਮਿਸ਼ਾਈ ਅਬਕੂਨ ਕਾਲੂ ਯਾ ਅਬਾਨਾ ਇੰਨਾ ਲਹਬਨਾ ਨਸਤਬਿਕੁ ਵਤਰਕਨਾ ਯੂਸੁਫ ਇੰਦਾ ਮਤਾਇਨਾ ਫਅਕਲਹੁ ਜ਼ਿਬੁ ਵਅੰਤੁਮ ਵਅੰਤਾ ਬਿਮੁਮਿਨਿਨ ਲਨਾ ਵਲਉ ਕੁੰਨਾ ਸਾਦਿਕੀ ਆਏ ਰੋਂਦੇ ਹੋਏ ਜਾਊ ਜਮਾ ਨਸੀ ਗਏ ਆਏ ਵੋ ਕਬ ਆਏ ਇਸ਼ਾਅਨ ਇਸ਼ਾਅਨ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਸ ਵਕਤ ਸ਼ਫਕ ਗਰੂਬ ਹੋ ਜਾਏ ਅਲਾਲੀ ਸ਼ਫਕ ਵਕਤੁਲ ਇਸ਼ਾਏ ਸ਼ਫਕ ਹਦੀਸ ਦੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਨੇ ਇਹ ਲਾਲੀ ਇਹ ਸ਼ਫਕ ਗਰੂਬ ਹੋ ਜਾਏ ਇਸ ਲਾਲੀ ਦਾ ਵੀ ਚਾਨਣ ਰਹਿੰਦਾ ਨਾ ਕੁਛ ਦੇਰ ਇਹ ਵੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਫਿਰ ਇਸ਼ਾਅ ਦਾ ਵਕਤ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਅਗਰ ਐਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਜ਼ਬਰ ਡਾਲ ਦਈਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਬਣਦਾ ਅਸ਼ਾਉਨ ਇਸ ਕਾ ਮਾਨਾ ਹੈ ਰਾਤ ਕਾ ਖਾਣਾ ਰਾਤ ਕਾ ਖਾਣਾ ਲੇਕਿਨ ਇੱਥੇ ਆਏ ਇਸ਼ਾਈ ਯਬਕੂਨ ਉਹ ਰੋਤੇ ਹੋਏ ਰਾਤ ਕੇ ਅੰਧੇਰੇ ਮੇਂ ਆਏ ਔਰ ਜਨਾਬ ਕਿਨਾਨ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਹੁੰਦਿਆਂ ਸਾਰ ਉਹ 10 ਬੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਰੌਲਾ ਪਾਇਆ ਪਿੱਟਣ ਡੈ ਸ਼ੋਰ ਮਚਾਣ ਡੈ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਪਿੰਡ ਇਕੱਠਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋਇਆ ਯਾਕੂਬ ਦਿਆਂ ਫਰਜ਼ੰਦਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਾਲੂ ਯਾ ਅਬਾਨਾ ਇੰਨਾ ਲਹਬਨਾ ਨਸਤਬਿਕ ਵਤਰਕਨਾ ਯੂਸੁਫ ਇੰਦਾ ਮਤਾਇਨਾ ਫਅਕਲਹੁ ਜ਼ਿਬੁ ਵਮਾ ਅੰਤਾ ਬਿਮੁਮਿਨ ਲਨਾ ਵਲਉ ਕੁੰਨਾ ਸਾਦਿਕੀ ਅੱਬਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਮੰਨਣੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸੱਚੇ ਅੱਬਾ ਜੀ ਅਸੀਂ ਮਾਰੇ ਗਏ ਲੁੱਟੇ ਗਏ ਸਾਡਾ ਵੀਰ ਯੂਸਫ ਭੇੜੀਆ ਖਾ ਗਿਆ ਪਿੰਡ ਸਾਰਾ ਵੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹੋ ਹੀ ਕੰਮ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਓਏ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜੇ ਮੇਰੇ ਯੂਸਫ ਨਾਲ ਦਲੀਲ ਦਿਓ ਮੈਂ ਦਲੀਲ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੀ ਮੰਨਣੀ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੇ ਉਹਨੂੰ ਆਖਿਆ ਕਰੋ ਦਲੀਲ ਦੇ ਕੀ ਕਰ ਦਲੀਲ ਦੇ ਅਸੀਂ ਦਲੀਲ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਉਹਨਾਂ ਕਹੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੌਤ ਪਰ ਦਲੀਲ ਏ ਅਖੇ ਉਹ ਕੀ ਏ ਇਹ ਕੁੜਤਾ ਯੂਸਫ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁੜਤਾ ਲੈ ਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਸੁੰਘਿਆ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਨਬੀ ਸਾਹਿਬ ਬਸੀਰਤ ਹੁੰਦਾ ਨਬੀ ਦੀ ਕੁਵਤ ਸ਼ਾਮਾ ਕੁਵਤ ਬਾਸਰਾ ਕੁਵਤ ਸਾਮਿਆ ਕੁਵਤ ਇਦਰਾਕ
बहुत तेज होंदी है। अल्लाह दे नबी को उस वक्त लिबार्टरी कोई नहीं सी, ना जरूरत है लिबार्टरी दी। उन्होंने सुंघया देखिया फैला के कहन लगे लहु अकलहु ज़ेबो लखरकल कमीस। ओए पुत्रो मैं तुहाडी गल किवें मन लवां, जे यूसुफ नू ना खादा हुंदा भेड़िए ने खादा हुंदा, ए कुर्ता सलामत ना रहिंदा, ए फट जांदा। लहु अकलहु ज़ेबो लखरकल कमीस, ए कुर्ता सलामत ना रहिंदा, मैं किवें मन्ना। अल्लाह अकबर कबीरा, तुसी कहो बघियाड़ा खादा यूसुफ बदर मुनीरा, आ कुर्ता उसदा रिया सलामत, ए क्यों नहीं होया लीरा। ये तहकीक हो रही है, तकलीद ना करा, तहकीक करो, इंशाअल्लाह रस्ता मिल जाएगा। नहीं जी, साढ़े बड़े झूठे ही सन, वह बेवकूफ ही सन, वह पागल सन, असी तुहाड़ी मन लईए। हो सकता है उन्होंने बुजुर्गों को समझ ना ही हो, तू तो तहकीक कर ले। दीने अहमद रा ना तहकीके बवद मुनकर आम बाशद, न तहकीके बवद दीने अहमद रा, अल्लाह अकबर, न तहकीके बवद। जेड़ा बंदा अपने आबाओ अजदाद नू सनद करार देंदा है वह गलती ते है। सनद है अल्लाह दी और अल्लाह दे रसूल दी। मौलाना रूमी कह रहे हैं मुनकिरा बाशिद के तकलीदे बवद, जेड़ा तकलीद करदा है लकीर दा फकीर बन जांदा है, ओ ही मुनकिरे, ओ ही जाहले, ओ ही गलते। दीने अहमद रा न तहकीके बवद, किसने मुस्तफा दे दीन नू तहकीक करके समझिए ही नहीं। अल्लाह अकबर। तो अल्लाह दे नबी यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कुर्ता फरोलिया है, गौर नाल वेख्या है, फरमाया हाँ हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने, और की कहते ने, तुसी कहो बघियाड़ा खादा खादा, तुसी कहो बघियाड़ा खादा है, ते यूसुफ बदर मुनीरा, आ कुर्ता उसदा रिया सलामत, ए क्यों नहीं होया लीरा। ए बघियाड़ तू साडे नालों निकलिया बहुत न्यारा, कुर्ते दा बेअदब नहीं होया, यूसुफ खा गया सारा। अल्लाह अकबर। मां ने पुत्रों को चाल चली है तुसा, वल्लाहुल मुस्तान अला मा तसिफून, मैं ते सबर करांगा, सबरुन जमील, मैं सोना सबर करांगा। एक बंदा मस्जिद नबी च बह के दुआ पिया करे, अल्लाह दे रसूल दा थोड़ा जा फासला सी कि आप आवाज सुन रहे ने उदी दुआ दी, की दुआ कर रहे है, अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका सबरा, या अल्लाह मैं तेरे को सबर मंगना वा। आपने आवाज देके फरमाया, ओए की मंग रहे है, ओए सबर तो पहला मुसीबत हुंदी है, तू अल्लाह को मुसीबत का सवाल कर रही। वसालहुल्लाफिया, अल्लाह को खैरा मांगना, मुसीबत का सवाल ना कर। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबरे जमीले वे, जदों बंदे ते ताज़ी ताज़ी मुसीबत आउंदी है उस वक्त अपने आप नू कायम रखे, ला शिकवा फी है फसबरुन जमील। सबरे जमील सोना सबर है कि शिकवा जजा फजा कोई जबान ते ऐसा लफ्ज ना आए। एक बीबी का बच्चा फौत हो गया है और वो
जजा फजा कर रही है, वैन कर रही है, मेरे नबी सोने करीब तो गुजरे। फरमाया बीबी सबर कर, बीबी सबर कर, उन्हें अल्लाह दे रसूल नूं वेख्या होया नहीं सी। कहिंदी है वे तेरा मर जाए ते तेनूं पता लगे मेरे जिगर दा टुकड़ा दुनिया तो चला गया है, मेरी गोद खाली हो गई है, वे जेड़े गम मैनू ने किसे होर नूं नहीं हो सकदे। तेनूं की पता होवे मैनूं सबर दियां तलकीनां करन वालिया। अल्लाह दे नबी खामोशी नाल अगे चले गए ने, किसे उसने किसे ने दस्या बीबी ए किवें दे बोल बोल दी रही है, ए जिदे नाल तू गल्लां कीतियां ने ओह ते अल्लाह दे नबी ने। बीबी दौड़ के आई और अल्लाह दे रसूल कोलों मुआफी दी खास्त गार होई, यार सुल्ला मैं तुहानू जान दी नहीं सां, मैनू माफ़ी दे दिओ। फरमाया बीबी सबर दा जमाना इब्तदाए मुसीबत दा जमाना हुंदा है, उस वक्त कोई सबर करे तो फिर सबर है। अपना पूरा वस ला लिया, पटौका भी कर लिया, वैन भी कर लै, और जदों घग्गी बह गई आवाज निकलती नहीं, हुण की आ मेरा सबर है। मां दा सिर तेरा सबर है, इहदा नाम सबर है, सबर दा है। सबर इस नूं कहिंदे ने अल्लाह दी रजा दे उत्ते सर खम कर दे, तस्लीमो रजा दा पैकर बन जा, जिस तरह के मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम दा इक्को ही बेटा है इब्राहिम अलैहिस्सलाम, फौत हो गए गोद च रख्या होया। हदीस दे अल्फाज ने आप फरमांदे ने इन्नल ऐना तदमाओ, इन्नल ऐना तदमाओ वल कल्बो यहज़न, मेरी आँखां विचों आंसू रवाने, मेरे दिल दे अंदर गमी गम है। वला नकूलो इल्ला मा यरज़ा रब्बुना व इन्ना बिफिराक या इब्राहीम लमहज़नून। इब्राहिम तेरी जुदाई ने मेरी कमर तोड़ के रख दिती है, मैनू तेरे जान दा बड़ा सदमा है, पर असा जबान तो कोई ऐसी गल नहीं करनी कि मेरा रब मेरे ते नाराज ना हो जाए। अल्लाहु अकबर, ए है सबर, ए साबरीन दा खान वादा है मेरे मुस्तफा दा, सादात दा कराना साबरीन दा कराना है। पर फिर कहन वाले कह देने सईदा ज़ैनब दे सर तो दुपट्टा उतर गया, ये हुआ वो हुआ, शाम के बाजारों में नंगे सर फिराया गया, गलत है। खान वादा रसालत दी चश्मो चराग सईदा ज़ैनब बिनते हुसैन है, और खाहरे हसनैन है, हैदर कर्रार दी बेटी है, ए अल्लाह दे रसूल दी नवासी है। जमीन क्यों ना फट गई, आसमान क्यों ना गिर गया, ए कदे नहीं हो सकता। मेरा ईमान है कि अल्लाह अपने इस महबूब पैगंबर दे खानवादे दे एक एक फर्द दी हिफाजत करने वाला है। ये ते तकदीरे इलाही है कि शहादत गाहे अल्लाह अकबर, शहादत गाहे उल्फत, शहादत गाहे मुहब्बत दे अंदर जान नोश कर गियां वो अजीम हस्तियां। ये मुकद्दर च लिखिया होया सी, लेकिन याद रखो शहीद खसारे दे अंदर नहीं, वो कामयाबी नाल जा रहा है। और अपनी जान दा नजराना देने वाला कश्मीर दे अंदर एक मुजाहिद दे पिछे इंडिया दी फौज लगी हुई है, और वो पनागा तलाश कर रहे वादी दे अंदर, एक घर आया उस घर दे अंदर दाखिल हो गया। घर दे अंदर एक माई है, उसका एक बेटा है, माई ने छुपा देता है। बड़ा खुश हुई, अल्लाह तेरा शुक्र है, मैनू अज एक मुजाहिद की खिदमत करन दा तू मौका फराहम कीता है। बेटा तू मैनू अपने बेटे नालों ज्यादा अजीज है, फला मकाम एक बड़ा खुफिया मकाम है, मैं उत्थे छुपा देनी है तेनू। छुपा दिता, मुखबरां दी मुखबरी दे मुताबक इंडियन फौज आई, सारे घर की तलाशी ली, बरामद नहीं होया, बाद याद नहीं कर सके। कहने लगे माई तेरा एक बेटा है, अगर तू मुजाहिद जिथे छुपया होया ना दसिया, असी तेरी अखां दे सामने तेरे बेटे नूं गोली नाल उड़ा देंगे। कह लगी मेरा घर तुहाडे सामने मौजूद है, तलाशी ले लो, अगर मिलता है तो ठीक है। बिलाखर
ਉਹਨਾਂ ਦਰਿੰਦਿਆਂ ਨੇ ਸਫਾਤ ਦਰਿੰਦਿਆਂ ਨੇ ਮਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹਦੇ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਦਿੱਤੀ। ਲਾਸ਼ਾ ਗਿਰ ਗਿਆ, ਮਾਈ ਤਸਲੀਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਉਹ ਫਿਰ ਵੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਮੁਜਾਹਿਦ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ। ਇਹ ਜ਼ਾਲਿਮ ਚਲੇ ਗਏ, ਮੁਜਾਹਿਦ ਬਾਹਰ ਆਇਆ, ਦੇਖਿਆ ਮਾਈ ਦਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਬੇਟਾ ਹੈ ਔਰ ਉਸਦਾ ਲਾਸ਼ਾ ਪਿਆ ਹੋਇਆ। ਅੰਮਾ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਰਵਾ ਲਈਏ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਬੇਟਾ ਬਚ ਜਾਂਦਾ। ਮਾਈ ਦੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਸੁਣੋ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਵੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਾਹ ਦਿਆ ਮੁਜਾਹਿਦਾ, ਤੇਰੀ ਤੇ ਸ਼ਾਨ ਹੀ ਬੜੀ ਏ, ਮੇਰਾ ਤੇ ਇੱਕ ਬੇਟਾ ਹੈ, 10 ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਦੀ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਕੈਸਾ ਪਿਆਰਾ ਨਜ਼ਰੀਆ ਹੈ ਕਿ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇਹ ਸਵਾਲ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਇਜ਼ਾ ਸਾਲੱਲਾਹ ਸ਼ਹਾਦਤਾ, ਅੱਲਾਹ ਕੋਲੋਂ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਸਵਾਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੀ ਮੌਤ ਦੇਈ, ਬਲਗ ਅੱਲਾਹ ਮਨਾਜ਼ਿਲ ਸ਼ਹਾਦਾ, ਅੱਲਾਹ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਮੰਜ਼ਲ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿੰਦਾ। ਤੋ ਬਈ ਸਬਰ ਕਰਨਾ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਮੁਸੀਬਤ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਸਬਰ ਕਿਆ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਨੂੰ ਤਸਲੀਮ ਕਰ ਲਵੇ ਔਰ ਵਾਹ ਵੈਲਾ ਨਾ ਕਰੇ, ਸੀਨਾ ਕੌਬੀ ਨਾ ਕਰੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਬੀ ਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਲੈਸਾ ਮਿੰਨਾ ਮਨ ਜ਼ਰਬਲ ਖੁਦੂਦਾ ਵ ਸ਼ੱਕਲ ਜੁਯੂਬਾ ਵ ਦਆ ਬਿਦਾਵਲ ਜਾਹਿਲਿਆ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸਾਡਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤਾਲਕ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜੋ ਮੁਸੀਬਤ ਦੇ ਵਕਤ ਆਪਣਾ ਸੀਨਾ ਕੁੱਟੇ, ਆਪਣੇ ਕੱਪੜੇ ਫਾੜੇ ਔਰ ਜਹਾਲਤ ਵਾਲੇ ਆਵਾਜ਼ੇ ਨਿਕਾਲੇ। ਲੈਸਾ ਮਿੰਨਾ, ਲੈਸਾ ਮਿੰਨਾ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨੇ ਸਬਰ ਦਿਖਾਇਆ, ਮੁਸੀਬਤ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਸਾਨੂੰ ਫਿਰ ਉਸ ਵਕਤ ਇਸਤਕਾਮਤ ਅਤਾ ਕਰੇ ਔਰ ਅਸੀਂ ਸਬਰ ਦਾ ਮੁਜ਼ਾਹਰਾ ਕਰੀਏ, ਤੋ ਅੱਲਾਹ ਸਾਡੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਕਰ ਦੇਗਾ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ। ਔਰ ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਮੈਂ ਸੁਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਕਿਸੇ ਬੀਬੀ ਦਾ ਅਗਰ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਫੌਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੋ ਉਹ ਬੀਬੀ ਸਬਰ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਮੋਮਿਨਾ ਹੈ, ਸਾਬਿਰਾ ਹੈ, ਸ਼ਾਕਿਰਾ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਨੂੰ ਸਰ ਤਸਲੀਮ ਖਮ ਕਰਕੇ ਕਬੂਲ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਤੋ ਅੱਲਾਹ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਸ ਬੀਬੀ ਦਾ ਇੱਕ ਮਹੱਲ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਬਣਾ ਦਿਓ ਔਰ ਉਸ ਮਹੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਖ ਦਿਓ, ਇਹ ਹਮਦ ਦੀ ਮੰਜ਼ਲ ਹੈ, ਹਮਦ ਦੀ, ਕਿ ਇਹਨੇ ਹਰ ਹਾਲ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀਆਂ ਤਾਰੀਫਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ। ਤੋ ਐਸੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਯਾਕੂਬ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹ ਜੋ ਕੁਛ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਮਾਲੂਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਦਿਲਾਂ ਨੇ ਸਾਰੇ ਮਨਸੂਬੇ ਬਣਾਏ ਨੇ, ਫਸਬਰੁਨ ਜਮੀਲ ਵੱਲਾਹੁਲ ਮੁਸਤਾਨ ਅਲਾ ਮਾ ਤਸਿਫੂਨ। ਅੱਲਾ ਤੌਫੀਕ ਦਿੱਤੀ, ਮੈਂ ਸੋਹਣਾ ਸਬਰ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਵਾਂਗਾ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨਸੂਬੇ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ, ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਏ, ਮੈਂ ਇਸ ਮੁਸੀਬਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਬੇਟਾ ਜੁਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਔਰ ਬੇਟਾ ਵੀ ਐਸਾ ਹਸੀਨ ਹੈ, ਨਾਜ਼ਨੀਨ ਹੈ, ਦਿਲ ਨਸ਼ੀਨ ਹੈ, ਮਹਜਬੀਨ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਬਿਹਤਰੀਨ ਹੈ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਤੋ ਸੈਯਦਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਯਾਕੂਬ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਨੇ ਫਿਰ ਬੇਟੇ ਦੇ ਗਮ ਵਿੱਚ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਇਤਨਾ ਆਹੋਜ਼ਾਰੀ ਕੀਤੀ, ਆਹੋ ਬੁਕਾ ਕੀਤੀ ਕਿ 40 ਸਾਲ ਰੋਂਦੇ ਰਹਿ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਅੱਲਜ਼ੀ ਹੁਵਾ ਅਜ਼ਹਕਾ ਵਾ ਬੁਕਾ, ਅੱਲਾਹ ਉਹ ਏ ਹਸਾਂਦਾ ਵੀ ਏ ਰੁਲਾਂਦਾ ਵੀ ਏ, ਜੇ ਚਾਹੇ ਤੇ ਕਿਸੇ ਮੇਰੇ ਜਨ ਕੰਮੇ ਨੂੰ ਹਸਾ ਦੇਵੇ, ਜੇ ਚਾਹੇ ਤੇ ਸ਼ਾਨਾਂ ਵਾਲੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਰੁਲਾ ਦੇਵੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਸਾਰੇ ਨਬੀ ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੋ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਕੁਰਾਨ ਉਠਾ ਕੇ ਦੇਖੋ, ਕਿਤਨੇ ਮੁਸ਼ਕਲ ਵਕਤ ਆਏ ਪੈਗੰਬਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾ ਅੰਤ ਸੁਬਹਾਨਕਾ ਇੰਨੀ ਕੁੰਤੁ ਮਿਨਅ ਜ਼ਾਲਿਮੀਨ। ਇਹ ਕੌਣ ਨਬੀ ਨੇ? ਇਹ ਨੈਨਵਾ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਯੂਨਸ ਬਿਨ ਮੱਤਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਕੋਈ ਸ਼ਖਸ ਇਹ ਨਾ ਕਵੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਮੈਂ ਯੂਨਸ ਬਿਨ ਮੱਤਾ ਨਾਲੋਂ ਅਫਜ਼ਲ ਹਾਂ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਇਤਨੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ।
और किथे पुकार रहे ने, केड़ी जेल दे अंदर। ए मच्छ जेल नहीं, अडियाला जेल नहीं, मियां वाली दी जेल नहीं, बल्कि जेल ऐसी है चलती फिरती मच्छी दे पेट दे अंदर बंद ने, और मच्छी समंदरां दियां गहराइयां विच बैठी है। वनादा फिज़ुलमाते, सुभान अल्लाह, किथे पुकारे अल्लाह, किथे पुकारे समंदरां दियां गहराइयां विच। वनादा फिज़ुलमाते, तेरे ते भी मुसीबत आ जाए ते उनु पुकारिया कर। हू दी जरब लगाई जा, ओए हू दी जरब लगाई जा, ओ जिमे मन दे यार मनाई जा। ओए हू दी जरब लगाई जा, ओ जिमे मन दे यार मनाई जा। ओ सब सुभान अल्लाह, और सब रोले फिर मुकाई जा, इको वहदत नक्श बिठाई जा। हू दी जरब लगाई जा। अल्लाह अकबर। ए वेख ना, रब फरियादा सुन दे। 40 साल किसे दरबार ते गए ने यकूब अलैहिस्सलाम, किते मंत मनी होवे। وَبَيَّضَتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ وَهُوَ كَظِيمٌ। महबूब यूसुफ दी गम ते जुदाई दे अंदर, हिजरो फराक दे अंदर इतना रोए ने। वबयज़्ज़त ऐनाहु मिनल हुज़्ने, रो रो के अखां सफेद हो गईयां ने, बिनाइयां चलियां गईयां। अल्लज़ी हुवा अज़्ग़ा का वा अबका, अरशां वालिया बन गए जिन्हों रुआना चाहे रुला देने, जिन्हों हसाना चाहे तू हसा देने। अल्लाह ये तेरे अपने फैसले ने, रुलाण ते आवे ते कायनात दे सरदार पैगंबर नू रुला देवे। जेड़ा तेरा दिलदार है, जिड़ी कमली वाली सरकार है। अल्लाह अकबर। कई मौके ते आके मेरे मुस्तफा जारो कतार रोए ने, इब्राहिम अलैहि सलाम दी मौत ते रोए ने, अपनी बेटी रुकैया दी कबर ते आके रोए ने। मेरे नबी सोने 70 मुअल्लिमी ने इस्लाम दी शहादत सुन के, जिब्रील जदों पैगाम लेके आया है और इतला कीती है, उस वक्त एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, एक महीना पूरा कुनूते नाज़ला, सुबह दी नमाज़ दे अंदर पढ़दे ने ते आंसुआं नाल दाढ़ी भिज जांदी है। अल्लाह अकबर। और उस वक्त आप कहंदे ने, या अल्लाह जिन्ना मेरा बाग उजाड़े आए, अल्लाह इन्हां नूं बर्बाद कर दे। ए कबीला ज़कवान ते रेल, जिन्ना मेरे कारियां नूं शहीद कीता है, मेरे मुअल्लिमीन नूं तैते कीता है। अल्लाह जिन्ना जालमां ने मेरे नाल धोखा कीता है, इन्हां ते यूसुफ अलैहि सलाम दे जमाने वाला कैद मुसलत कर दे। एक महीना पूरा सुबह दी नमाज दे अंदर मेरे आका उन्हां वास्ते बद्दुआवां करदे रहे ने। इहदा नतीजा की निकलिया है? इह जिहड़ा बंदा धोखे नाल लै गया सी आमर इबन तुफैल, ओनू तां उंदी गिलती निकल आई है। वो एड़ियां रगड़ रगड़ के कुत्ते दी मौत मर गया है। ए मेरे नबी सोने दे कलबे मुबारक तो निकली हुई दुआ, अल्लाह रायगा जान देंदा ही नहीं। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला सानू अंबिया दे वाकयात सुन के सबक हासिल करने दी तौफीक अता फरमाए। अल्लाह कुरान दा फहम बख्शे, और मसायब व आलाम दे अंदर सबर दे दामन नू मजबूती नाल पकड़ने दी तौफीक अता करे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। रुकाजात ने और कुछ एलानात ते मुश्तमिल रुके ने। अज शाम बाद नमाज़े मगरब इंशाअल्लाह मुस्लिम मस्जिद अहले हदीस के अंदर जिस मकाम ते तुसी तशरीफ फरमाओ, साड़ी जमात दे माया नाज आलम दीन उस्ताद उलमा अल्लामा प्रोफेसर मौलाना मोहम्मद सईद कलेरवी साहब हाफिज़हुल्लाह ताला, अमीर मरकजी जमीयत अहले हदीस गुजरांवाला,
इंशाअल्लाह बाद नमाज मगरब दरस कुरान इरशाद फरमान गए। तमाम मुस्लिमीन तो दरख्वास्त है कि तशरीफ ले आओ और मौलाना दे मवाइज हसना तो मुस्तफीज हो और सवाब दारैन हासिल करो। लिखा जी अल्लाह तला को दुआ करो कि अल्लाह मेरी मरहूमा भैन नू जन्नतुल फिरदौस इच आला मकाम अता करे। जन्नतुल फिरदौस खुद एक आला मकाम है, नहीं कि जन्नतुल फिरदौस दे बेच आला मकाम अता करे। जब जन्नतुल फिरदौस मिल गई तो सारे आला मकाम भी मिल गए। अल्लाह मरहूमा नू अपनी जवारे रहमत जगह अता करे और अल्लाह तला जन्नतुल फिरदौस अता करे और उन्होंने बच्चों अल्लाह तला सालेहीन में शामिल फरमाए और वालदैन दा फरमा बरदार बनाए। ऐ रुका जी कासम अंसारी साहब दी मशीरा मोहतरमा बीमार ने, अल्लाह ताला उन्होंने सेहत कामला आजला अता फरमाए और जितने भी मुस्लिमीन मुस्लिमात मोमिनीन मोमिनात दुनिया तो जा चुके ने, मैं तमाम फौत शुदगान वास्ते बारगाह रब्बुल इज्जत च इंतहाई आयजी नाल दुआ गो हाँ, बशमूल मेरे वालदैन के अल्लाह सानू जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए और अल्लाह उन्होंने ये लक्षां कोताहियां गलतियां तो दरगुजर फरमाए दर्जात बुलंद करे और अल्लाह ताला सानू उन्हां दा अपने मरहूम वालदैन दा बेहतरीन सदका जारिया बनाए। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة love